Good evening, children. Let's move on to the next problem. This is our yesterday's question in continuation, question number 5. And in question number 5, now we are going to solve problem number 3. As you can see in the problem, question is find equation of a line and its slope 1 by 2. Slope is 1 by 2 and containing the point 3 minus 2. Containing the point means passing through the point. Means we are given two things. One, slope, and another, containing the point means passing through. See, the line contains the point means line passes through the point. So I am going to write answer. Slope m is equal to 1 by 2 and passes through 3 minus 2. Passes through 3 minus 2 means this will be x1, y1. Therefore, equation of a line is y minus y1 is equal to m. X minus x1, that is y minus y1 is going to be negative, is equal to m x minus x1. ठीक है बेटा, हमने x1 और y1 का वैल्यू पुट अप कर दिया है. ये चला बेटा आपका y plus 2 equal to x minus 3 और 2 जो डिवीजन में है वो इधर मल्टीप्लिकेशन में आएगा तो ऐसा दिखेगा. दिस नाउ बिकम्स 2y प्लस 4 इक्वल टू x माइनस 3 व्हिच कैन आल्सो बी रिटन एज x माइनस 2y माइनस 3 माइनस 4 प्लस 4 उधर गया तो माइनस 4. दिस इज नाउ x माइनस 2y minus 7 equal to 0. Clear? So in this way, when we are given slope and a point through which the line passes, we can use this formula and get the correct answer. After this third, fourth will be classwork. Let's see why we are going to solve it. I will read the question. The question is, line has slope 2 by 3. And it passes through 3, 5. We have to find the equation of line. So, you can do that also. Note down this third problem, then solve fourth problem. Send me the image of both, then we will proceed. Okay, now in this problem, we are given a point through which the line passes. Containing means passing through. As the line is containing the point 4, 3, it means line passes through the point 4, 3. Fine. And inclination is 120 degree. Means theta is equal to 120 degree. Let's move. Answer. Line passes through A 4, 3. I mean x1 is equal to 4 and y1 is equal to 3. Another thing, inclination is 120 means theta is equal to 120 degree. Or slope agar find out karna hai, to hum likhte hain m is equal to tan theta. Kaisa karenge beta abhi hum log isko dekho. Hum isko likhenge tan 120. अब tan 120 तो हम नहीं बता पाएंगे, तो जैसा पिछले एक्सरसाइज में हमने बार बार किया था वही फिर से रिपीट करना है. और वो इस प्रकार से करना है बेटा कि tan 120 का मतलब 180 माइनस 60. तो मैंने क्या गलत लिखा? कुछ नहीं, 120 को आप लोग 180 माइनस 60 लिख सकते हो. ठीक है ना, तो 120 ये हो गया आपका. अब इसको मैं फिर से एक बार लिखूंगा, ये
ये भी चलता है पर आप बेटर समझ पाओगे इसको। 180 का ही मतलब पाई, और जैसे कि हमें मालूम है बिकॉज tan पाई माइनस थीटा इज इक्वल टू माइनस थीटा, सो tan पाई माइनस थीटा इज इक्वल टू माइनस tan 60, tan पाई माइनस थीटा माइनस tan थीटा which now becomes minus tan 60 is now root 3, and this way we got the value of m that is equal to minus root 3. Now when we are having the value of slope and point through which the light passes, just like previous problem number 4 which we solved completely, or problem number 3 which I just solved, you can proceed ahead. तो बेटा थर्ड फोर्थ और फिफ्थ सेम चलने वाला है, ठीक है, इसको आप फिनिश करेंगे। इसके बाद में जो नेक्स्ट प्रॉब्लम आता है दैट इज प्रॉब्लम नंबर 6, दैट विल बी अ क्लासरूम प्रॉब्लम। कहां पढ़ेंगे बेटा हम लोग? हम लोग वो ऑनलाइन नहीं पढ़ेंगे, हम लोग वो क्लासरूम में पढ़ेंगे। इतना क्लियर है बेटा? तो चलो कम ऑन इसको नोट करते हैं, इससे आगे का भी सॉल्व करते हैं। आज जितने प्रॉब्लम्स मैंने पढ़ाए सबका फार्मूला सेम है, स्लोप इज गिवन, पॉइंट इज गिवन। चलो इसको नोट करते बेटा, चलो बेटा क्वेश्चन पढ़ते हैं। और ये सिंपल क्वेश्चन है, द लाइन y इक्वल टू mx प्लस c इस नाम का कोई लाइन है, दिस लाइन पासेस थ्रू पॉइंट a 21 एंड पॉइंट b 32। हमारा लाइन इन दोनों पॉइंट से पास कर रहा है, तो हमें m और c का वैल्यू फाइंड आउट करना है बेटा। वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ m एंड c। हाउ टू प्रोसीड? आंसर, अब गिवन है ये लाइन y इक्वल टू mx प्लस c, और ये भी बोला है कि ये लाइन इन दो पॉइंट से पास करता है, तो हम लिखेंगे given line is y equal to mx plus c, ठीक है, first as line passes through 2-1, बराबर है ना, लाइन जो है वो 2-1 से पास होता है, therefore put x equal to 2 y equal to 1। लाइन अगर इससे पास होता है तो x equal to 2 और y equal to 1 हम लोग इस इक्वेशन में पुट करेंगे। पुट x equal to 2 y equal to 1 इन इक्वेशन 1, इक्वेशन 1 में इसको पुट करते हैं, ये बनेगा बेटा आपका y equal to 1 m, लिखता हूं मैं m, और x का वैल्यू 2 है बेटा, तो इधर लिखने के बजाय इधर लिखता हूं mx प्लस c, तो c का वैल्यू तो हमें मालूम नहीं है, हो गया इतना, इसको थोड़ा दुरुस्त लिखते हैं, हम लोग लिखते हैं दैट इज 2m प्लस c, 1 को जरा इधर शिफ्ट कर दिया तो बेहतर रहेगा, तो नया इक्वेशन बन गया, इसको बोलते हैं बेटा हम लोग इक्वेशन नंबर 3। ये कैसे मिला हमें? ये ऐसा मिला कि जो गिवन इक्वेशन है उसमें हमने x इक्वल टू 2 और y इक्वल टू 1 को पुट कर दिया। अब जैसे ये लाइन इस पॉइंट से पास होता है वैसे ही ये लाइन 3-2 से भी पास हो रहा है, हमारा सेकंड पॉइंट है। सिमिलरली इसको बोलते बेटा सिमिलरली लाइन पासेस थ्रू अनदर पॉइंट 3-2, therefore put x equal to 3, y equal to 2, put x equal to 3, y equal to 2, in equation 1, इसको इधर पे put कर लेते हैं बेटा, तो x equal to 3, y equal to 2, लिख दिया हमने यहाँ पे 2, m, और x का वैल्यू बेटा 3, तो मैंने यहाँ पे लिखना है, plus c हमें नहीं मालूम, हो गया, इसको भी दुरुस्त करके लिखते हैं, that is, 3m plus c is equal to 2, ये हमारा नेक्स्ट इक्वेशन हो गया।
अब हमें m और c का वैल्यू जो फाइंड आउट करना है, तो हम इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है बेटा, शायद थोड़ा कट रहा हूँ, एडजस्ट करना पड़ेगा। मैं इसको पढ़ता हूँ फिर से एक बार, 3m plus c equal to 2, मैं इसको थोड़ा आगे लिखते हैं हम लोग, जस्ट वेट। इसको दुरुस्त करने के लिए लिखा बेटा 3m plus c is equal to 2, this is our new equation number 3। अब इनको जब हम लोग सॉल्व करते हैं इन दोनों इक्वेशंस को, तो आप देखिए c का कोएफिशिएंट 1, उधर भी c का कोएफिशिएंट 1 एंड साइन दोनों का सेम है। ऐसे लोग तब टेंथ में क्या करते थे, जब कोएफिशिएंट सेम है और साइन भी सेम है, हम सबट्रैक्ट करते थे बेटा। तो हम भी यहां पे वही करेंगे, इक्वेशन 3 माइनस इक्वेशन 2, ये लार्जर में से स्मॉलर को सबट्रैक्ट करेंगे। जैसे 3m plus c is equal to 2 और यह रहा आपका 2m plus c is equal to 1, इनको सबट्रैक्ट जो करना है, तो ये हमने सबट्रैक्शन का साइन दे दिया, 3m minus 2m हो गया बेटा m, c minus c कैंसिल, 2 minus 1 1, तो लीजिए हमको मिल गया n is equal to 1। put in इक्वेशन 3, यहां से आगे का तो आप भी कर सकते हो, n इक्वल टू 1 जैसे पुट कर देंगे ना हम लोग, 3 इनटू 1 प्लस c इज इक्वल टू 2, व्हिच मींस c इज इक्वल टू 2 माइनस 3, c इज इक्वल टू माइनस 1। इन दिस वे वी गॉट n इज इक्वल टू 1 एंड c इज इक्वल टू माइनस 1, दो वैल्यूज हमको मिल गई जो हमें फाइंड आउट करना। ठीक, तो ये इतना सिंपल था, इसको नोट करेंगे, आगे बढ़ते हैं। Now read the next question, where it is said that find equation of a line having x intercept 7 and inclination 135 degree। अब बेटा inclination 135 degree है, मतलब inclination 135 का मतलब क्या होता है बेटा? inclination 135 का मतलब रोड शेडिंग हो गया तो थोड़ा सा लाइट का फर्क पड़ेगा, एडजस्ट करिए। इंक्लिनेशन 135 डिग्री है, इसका मतलब हो गया बेटा आंसर में थीटा इज इक्वल टू 135 डिग्री, क्लियर। दूसरी बात, एक्स इंटरसेप्ट 7, नो एक्स इंटरसेप्ट मींस व्हाट? एक्स इंटरसेप्ट मतलब हमारा लाइन इस एक्स एक्सिस को 7 में, यहां पे 7 में इंटरसेप्ट कर रहा है, 7 में इंटरसेप्ट कर रहा है, मतलब ये पॉइंट 7 है। अब क्योंकि ये पॉइंट x एक्सिस पे है तो इसका y कोऑर्डिनेट हो जाएगा 0 और x कोऑर्डिनेट रहेगा बेटा 7, ठीक है ना। व्हेन वी से x इंटरसेप्ट 7 इट इज 70, क्लियर। तो हम कहते हैं थीटा इक्वल टू 135 डिग्री एंड x इंटरसेप्ट equal to 7, therefore point is 70, 70 हमारा point हो गया, because x intercept 7 है तो y का value 0 हो जाएगा। यहाँ पे ये रहा आपका x1 और y1। अब theta find out करना है, तो theta के लिए हमने लिखा, एक पहला काम हो गया, दूसरा करते हैं, m is equal to tan theta is equal to tan 135, अभी थोड़ी देर पहले किया था, is equal to tan 180 minus 45, लिख सकते बिल्कुल, इसको ऐसा क्यों नहीं लिखेंगे, is equal to tan pi minus 45, 180 मतलब pi होता है, इसको हमने pi इसलिए लिखा है ताकि हम लोग फार्मूला लगा सके ये वाला, because tan pi minus theta is equal to minus tan theta, tan pi minus theta is equal to minus tan theta is equal to minus 1। आज भगवान का दिया सब कुछ है हमारे पास, हमारे पास प्रॉब्लम है, हमारे पास फार्मूला है, हमारे पास फार्मूला लगा के प्रॉब्लम सॉल्व करने का मेथड है, हमारे पास x1 y1 है,
हमारे पास अभी आया हुआ m है, अगर किसी चीज की कमी है तो वो करना क्या है? तो करना ये है कि यहां से आगे आपको सॉल्व करना है, x1 y1 is given, पॉइंट इज गिवन, स्लोप इज गिवन, यूज स्लोप पॉइंट फॉर्म जो आज हम लोग बार बार यूज करते आ रहे हैं, y माइनस वाई वन इज इक्वल टू एम x माइनस एक्स वन। ठीक है बेटा, ऐसा फार्मूला लगा के प्रॉब्लम फिनिश करके मुझे सेंड करिए, थोड़ा प्रैक्टिस की तरफ आगे बढ़ेंगे। चलो कम ऑन डू इट।